अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे। आज हम करेंगे इंग्लिश की रीडिंग। तो सभी बच्चे अपनी इंग्लिश की बुक निकालें और मेरे साथ आज सीखेंगे साउंड ऑफ यू। यू तो हमारा वोवल होता है, सभी को पता है यू हमारा वोवल होता है। तो हम आज करेंगे साउंड ऑफ यू। यू का साउंड क्या निकलता है? अ निकलता है ना। यू फॉर अम्ब्रेला, अम्ब्रेला। ऐसे ही हम इसको देखेंगे अ ब अब हमें इसके आगे एक अल्फ़ाबेट जोड़ना है और एक वर्ड बनाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखें यहाँ पे है CUB। अब इनका हम फोनिक पढ़ेंगे। सी का फोनिक होता है क, सी का फोनिक होता है क, और यू का होता है अ, और बी का होता है ब। क अ ब, कब। ऐसे ही हम नीचे का पढ़ेंगे ड अ ब, डब। प अ ब, पब। र अ ब, रब। ऐसे ही हम ये वाला पढ़ेंगे ट अ ब, टब। हमारे अब साउंड्स कंप्लीट हो गए हैं। अब आएंगे हम नीचे। अब नेक्स्ट है हमारा अग साउंड। अग देखें अ ग फॉर ग्रेप्स, ग फॉर गोट। ठीक है, ऐसे ही हम इसको पढ़ेंगे। आगे का हम अल्फ़ाबेट बनाएंगे। बी का साउंड होता है ब, ब अ ग, बग। चलिए पढ़े मेरे साथ ब अ ग, बग। ब अ ग, बग। ह अ ग, हग। ह अ ग, हग। ज अ ग, जग। ज अ ग, जग। म अ ग, मग। म अ ग, मग। र अ ग, रग। र अ ग, रग। अब दोबारा से पढ़ेंगे हम ऊपर से। क अग कप, ड अग डब, प अग पग, र अग रब, ट अग टब। ऐसे ही हम अग साउंड पढ़ेंगे। देखिए अग साउंड है हमारे ब अग बग, ह अग हग, ज अग जग, म अग मग, र अग रग। हमारी इंग्लिश की रीडिंग कंप्लीट हो गई है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है और इसको लर्न करना है अच्छे से। चलिए जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।